यह चतुर गाय है और अपने मालिकों को आवाज देती है। देखिए कैसे। और अब यह अपनी यह गौशाला गौ में जा माता रही है। आवाज़ देती है कि मैं आ गई हूँ। और ये देखिए गौ माता अपने घर को, अपनी गौशाला में जा रही है। और इस प्रकार से ये गौ माता हमेशा, ये चतुर गाय है और अपनी गौशाला को जा रही है।